मेरे पास एक लोकल ट्रेन की स्टोरी है, एक सुनाता हूँ। आप लोगों ने कॉमिक्स्तान देखा है? हाँ, तो ना कॉमिक्स्तान की शूटिंग मुंबई में हुई थी। तो हम सब कंटेस्टेंट्स को ना अंधेरी में ठहराया हुआ था 2 महीने के लिए। तो एक बार क्या हुआ कि हमें ना एक ओपन माइक करने थाने जाना था। तो हाँ, तो मैं, सुमित सौरभ जो आया था, सुमित सौरभ और जोएल डिसूजा, हम तीनों कंटेस्टेंट्स थे उस शो में। तो हमें थाने जाना था। तो किसी ने बोला यार ये आप कैब वैब में मत जाओ, बहुत पैसे लग जाएंगे, बहुत टाइम लग जाएगा, ट्रेन में जाओ। मैं कहा सही है, ट्रेन में चलते हैं। तो ना वो 5 से 7 बजे का टाइम था और हम में से 2 लोग मुंबई के थे भी नहीं, और जो था वो खुद कभी थाने नहीं गया था। जोएल डिसूजा, ठीक है।